انکوائری کے دوران گرفتاری عمل میں نہیں لائی جائے گی. البتہ اگر انکوائری کے بعد انویسٹیگیشن کے لیے گرفتاری لازم ہو تو ممبران اسمبلی کی صورت میں اسپیکر یا چیئرمین اور سرکاری افسران کی گرفتاری کی صورت میں چیف سیکرٹری کو اطلاع دی جائے گی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین, آپ دیکھ رہے ہیں 92@8 ود سعدیہ افضال. ناظرین, پاکستان میں کرپٹ عناصر اور بدعنوان لوگوں کا احتساب ہمیشہ سے ہی ایک سوالیہ نشان بن کر ابھر کے سامنے آیا ہے. نیب کے ادارے کے حوالے سے بات کریں, نیشنل اکاؤنٹیبلٹی بیورو, تو وہاں پر بھی بہت سارے تحفظات, بہت سارے اعتراضات سامنے آتے ہیں. تقریباً ہر سیاسی جماعت نیب کے حوالے سے بات کرتی ہے اور کس طریقے سے نیب کی تحقیقات آزادانہ اور شفاف نہیں ہوتی اس پر بھی اپنی جو رائے ہے اس کا کھل کر اظہار کیا جاتا ہے. آپ کو یاد ہوگا حال ہی میں جو سینٹ کی اسٹینڈنگ کمیٹی آن لا ہے, اس نے نیب کے حوالے سے اس کے اختیارات کو کرٹیل کرنے کی بات کی تھی اور یہ کہا تھا کیونکہ یہ وفاق کا ادارہ ہے تو اس کو صرف وفاق میں ہی کاروائی کرنے کا اختیار ہونا چاہیے اور پروونسز میں, صوبوں میں اس کے اختیارات نہیں ہونے چاہیے. وہاں پر کاروائی کرنے کے لیے تمام جو پروونسز ہیں ان کے اپنے احتساب کے ادارے ہونے چاہیے. اور خیبر پختونخوا ایک ایسا صوبہ اور پہلا صوبہ جہاں پر خود اپنا احتساب کمیشن بنایا گیا اور جس پر پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان صاحب اور ان کی مکمل پوری جماعت پاکستان تحریک انصاف بارہا یہ کریڈٹ لیتی رہی اور بات کرتی رہی کہ یہاں پر آزادی سے کرپٹ عناصر کو پکڑنے کا, ان کے خلاف کارروائی کرنے کا اختیار حاصل ہے اس کمیشن کو, اور کسی صورت بھی ان لوگوں کو جو کرپشن کرتے ہیں اور ہمیشہ سے جس طرح ماضی میں مثالیں ملتی آئی ہیں کہ کسی طرح سے تعلقات کی بنیاد پر یا پھر پیسہ لگا کر ان لوگوں کو سزائیں نہیں ہوتی یا ان کے خلاف کارروائی نہیں ہوتی, ایسا یہاں پر نہیں ہوگا. اگر اسی ادارے کے حوالے سے بات کریں تو ہم نے دیکھا کہ مختلف ڈپارٹمنٹس میں کارروائی کی گئی, ایجوکیشن, ہیلتھ, منرلز, پولیس, ایکسائز اینڈ ٹیکسیشن اینڈ پشاور ڈیولپمنٹ اتھارٹی کے حوالے سے بھی کافی نام ہمارے سامنے آتے رہے. اور یہیں پر اسی صوبے میں جو کرپٹ آفیشلز تھے یا کرپٹ ٹیچرز تھے ان کو بھی ٹرمینیٹ کیا گیا. اور یہ جو 2014 میں خیبر پختونخوا احتساب کمیشن بنایا گیا, اس حوالے سے باز گشت زیادہ بات ہونے لگی, اس کی باز گشت بڑھنے لگی جب ان کے اپنے وزیر ضیاء اللہ آفریدی کو اریسٹ کیا گیا جو کہ منسٹر فار مائنز اینڈ منرلز تھے 9 جولائی 2015 کو, اور ان پر الزام یہی تھا کہ انہوں نے اتھارٹی اور جو فنڈز ہیں ان کا غلط استعمال کیا ہے. گو کے جو پاکستان تحریک انصاف کی مخالف جماعتیں ہیں صوبے میں, خاص کر پیپلز پارٹی اور عوامی نیشنل پارٹی, ان کی طرف سے اس کمیشن پر بھی بہت زیادہ سوالات ہمیشہ سے اٹھائے جاتے رہے ہیں. لیکن معاملہ اب کیا ہے, کیوں اس حکومت کو اس احتساب کمیشن کے اختیارات کرٹیل کرنے کی یا محدود کرنے کی ضرورت پیش آ رہی ہے, آج ہم اس حوالے سے بات کریں گے. اور تھوڑا سا اس کا پس منظر بھی آپ کو بتاتے چلیں کہ اس احتساب کمیشن کے ڈی جی لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ حامد خان صاحب, جن کی تعیناتی کا اعلان خود عمران خان صاحب نے کیا تھا اور اس کو اپنی اچیومنٹ کے طور پر بھی بیان کیا تھا, حامد خان صاحب کی تعریفیں بھی ہوتی رہیں, اب ان کے اختیارات محدود کرنے کی کوشش کیوں کی جا رہی ہے؟ خیبر پختونخوا کی جو کابینہ ہے اس نے اس ایکٹ کے اندر کچھ ترامیم تجویز کی ہیں اور اس پر احتساب ایکٹ کے جو ڈی جی ہیں جنرل حامد خان صاحب, انہوں نے اپنے تحفظات کا اظہار کیا ہے. انہوں نے ایک خط لکھا ہے اس صوبے کے وزیر اعلیٰ پرویز خٹک صاحب کو اور اس کی ایک کاپی جو ہے وہ انہوں نے عمران خان صاحب کو بھی بھجوائی ہے, اور اس میں یہ بات کی گئی ہے کہ جو صوبائی کابینہ نے احتساب ایکٹ میں ترامیم تجویز کی ہیں, ایسا کرنے سے جو شفاف اور آزادانہ احتسابی عمل ہے اس کے بنیادی اصول کی نفی ہوگی. جواب میں بھی ایک خط آیا اور وہ خط لکھا گیا چیف منسٹر سیکرٹیریٹ کی جانب سے, پرنسپل سیکرٹری ٹو چیف منسٹر ان کی جانب سے, اور ڈی جی صاحب سے پوچھا گیا ہے کہ آپ نے اپنے خط میں وہ شکے نہیں بتائیں جو آپ کہہ رہے ہیں کہ صوبائی کابینہ نے تجویز کی ہیں یا جس سے جو یہ پورا احتساب کا عمل ہے وہ جیپرٹائز ہوگا. آج اسی حوالے سے بات کریں گے اور ہم خود سننا چاہیں گے لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ حامد خان صاحب سے کہ وہ اس حوالے سے کیا رائے رکھتے ہیں. ڈی جی احتساب کمیشن خیبر پختونخوا ہمارے ساتھ موجود ہیں, ان کو خوش آمدید کہتے ہیں پروگرام میں. ساتھ ہی ساتھ ہمیں زاہد خان صاحب جوائن کر رہے ہیں, سینئر رہنما ہے عوامی نیشنل پارٹی کے, سیکرٹری اطلاعات ہیں, آپ کو بھی خوش آمدید, بہت شکریہ جوائن کرنے کے لیے. اور شاہ فرمان صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, ممبر صوبائی اسمبلی خیبر پختونخوا, پاکستان تحریک انصاف کے سینئر ممبر ہیں, آپ کو بھی خوش آمدید کہتے ہیں شاہ فرمان صاحب. جنرل صاحب سے آغاز کریں گے. جنرل صاحب یہ فرمائیے گا
کہ یہ جو شکایات ہیں، یہ جو ریزرویشنز ہیں جن کا اظہار آپ کی جانب سے کیا جا رہا ہے، ذرا وہ بتائیں کہ جس سے آپ کو لگتا ہے کہ آپ کے اختیارات کرٹیل کرنے کی کوشش ہو رہی ہے، اور یہ سارا جو پروسیس ہے شفافیت اس میں چلی جائے گی اور بنیادی اصولوں کی نفی ہوگی؟ جی السلام علیکم. السلام علیکم جی. جی جی السلام علیکم. آواز آ رہی میری؟ جی جی آواز آ رہی ہے. شکریہ آپ نے مجھے پروگرام پہ لیا ہے. سب سے پہلے تو جو میرا تحفظات وہ ہے وہ یہ ہے کہ وہ لوگ جن کے خلاف میں نے انکوائریاں شروع کی ہیں وہ کیسے بیٹھ کے تو ترامیم اپنی مرضی کی کر سکتے ہیں؟ انہوں نے تو مجھ سے نہ ان ترامیم کا جو آخری مرحلہ تھا اس میں نہ میرے ساتھ انہوں نے کوئی ڈسکشن کی ہے نہ کچھ کیا ہے. اور ایک دن مجھے پتہ چلتا ہے کہ جی اس قسم کی وہ ترامیم کر رہے ہیں. تو اس سے تو مجھے تو نالیفائیڈ انٹینشنز نظر آتی. اچھا مجھے بتائیے گا، کیونکہ آپ کہہ رہے ہیں کہ وہ لوگ جن کے خلاف آپ اور آپ کا ادارہ کارروائی شروع کر رہا ہے یا کارروائی شروع ہو چکی ہے، وہ بیٹھ کے کیسے ترامیم کر رہے ہیں؟ تو اس کا مطلب ہے کیونکہ صوبائی کابینہ نے کیا ہے تو انہی کابینہ کے ممبران ہیں جن کی طرف آپ کا اشارہ ہے؟ جی صرف ان کی طرف میرا اشارہ نہیں ہے. دیکھیں بیوروکریسی کی بات ہے. آپ نے یہ جو احتساب کمیشن بنایا ہے تو یہ پبلک آفس ہولڈر کے خلاف بنایا ہے. تو جب آپ نے پبلک آفس ہولڈر کے خلاف بنایا ہے تو وہ بغیر احتساب کمیشن کے ساتھ مشورہ کیے کیسی ایسی ترامیم لا سکتے ہیں جس میں وہ کہہ دیں کہ اس کی اکانومی کو کنٹرول کر لو، کہ جی جو اگر آپ کسی بیوروکریٹ کو پکڑیں گے تو آپ چیف سیکرٹری کو اطلاع دیں گے، آپ کسی ایم پی اے کو پکڑ لو تو آپ اسپیکر کو اطلاع دیں گے، اور جو آپ امپلائمنٹ کریں گے تو اس کے بھی رولز جو ہے وہ حکومت بنائے گا، اور جو آپ نے آلریڈی امپلائی کر لی ہے تو ان کی بھی سکروٹنی حکومت کرے گا. اس کا مطلب ہے کہ وہ سبسرویئنٹ لانا چاہتے ہیں اس پہ. ٹھیک ہے، ہمارے ساتھ رہے گا. میں شاہ فرمان صاحب آپ سے پہلے جاننا چاہوں گی کہ یہ جو چیزیں سامنے آ رہی ہیں جس طریقے سے یہاں پر ڈی جی صاحب خود فرما بھی رہے ہیں، یہ کیوں کیا جا رہا ہے؟ کیونکہ پاکستان تحریک انصاف کی اگر میں خود کی مثال دیتے ہوئے چلوں، ان کو سندھ میں جب رینجرز کے اختیارات کرٹیل کرنے کی بات کی گئی تھی اور اس میں بھی اسی قسم کی چیزیں تھیں کہ جی اگر کسی کی گرفتاری ہونی ہے تو پہلے چیف منسٹر صاحب کو بتایا جائے، پہلے چیف سیکرٹری صاحب کو بتایا جائے، تو آپ لوگوں نے اس پہ کافی شور مچایا تھا، تمام سیاسی جماعتوں کی طرف سے تنقید بھی آ رہی تھی. تو اب وہی اقدام یہاں اس احتساب کمیشن کے سلسلے میں آپ لوگ کرنے جا رہے ہیں صوبے میں؟ دیکھیں جی، یہ جو خاص کر بیوروکریٹس کی اگر کوئی اریسٹ ہوتا ہے یا کوئی ایم پی اے منسٹر کو اریسٹ ہوتا ہے تو اس کے لیے اسپیکر کو یا چیف سیکرٹری کو انٹیمیشن کی ضرورت ہے، ان سے اجازت لینے کی ضرورت نہیں ہے. اس کے اوپر کوئی ایسی قطع نہیں ہے کہ آپ خامخواہ اجازت لے کے اریسٹ کریں گے. بالکل اریسٹ کیا جا سکتا ہے، لیکن اگر اریسٹ عمل میں لایا جائے تو ایک انٹیمیشن کہ جی یہ ہو گیا ہے، ہم نے کسی منسٹر کو یا کوئی ایم پی اے کو یا کوئی بھی پبلک آفس ہولڈر ہو اس کو اریسٹ کیا ہے. اور کوئی بٹ آپ جو بات کر رہے ہیں وہ اس میں یہ نہیں لکھا ہوا کہ جی آپ انٹیمیٹ کریں کاروائی یا گرفتاری کرنے کے بعد. اس میں یہ کہا جا رہا ہے کہ اجازت لینے کی بالکل ضرورت نہیں ہے. نہیں نہیں، اجازت لینے کی بالکل ضرورت نہیں ہے. اس کے اندر میں سمجھتا ہوں کہ صرف ایک فارمیلٹی کے طور پر جو میں اس کو انٹرپریٹ کر رہا ہوں، کیونکہ ایک احتساب کا ادارہ کسی سے پوچھ کے کسی کو اریسٹ نہیں کرے گا، اور ان کے پاس اگر وہ سارے پری ریکوزٹس ہیں کہ جو بندے کو اریسٹ کیا جا سکتا ہے تو اس کے لیے اجازت لینے کی بالکل ضرورت نہیں ہے. صرف ایک طریقہ کار ہوتا ہے کہ اریسٹ ہو گیا، سارا کچھ ہو گیا، اب بتا دیں کہ جی ہم نے اریسٹ کیا، فلانے کو اریسٹ کیا، آپ کے فلانے آفیسر کو اریسٹ کیا، آپ کے فلانے ایم پی ایس کو. ٹھیک ہے جنرل صاحب، کا سوال وہی ہے جو ہمارے ذہنوں میں بھی ہے، کیونکہ آپ پرائر انٹیمیشن کی بات کریں تو وہ کہتے ہیں اس کی ضرورت کیا پڑی پھر آپ کو پرائر انٹیمیشن. دیکھیں پرائر انٹیمیشن کی بھی اس میں پرائر انٹیمیشن کی بھی ضرورت نہیں ہے کہ آپ یہ کرنے جا رہے ہیں. کر کے آپ انٹیمیٹ کریں کہ جی یہ ہو گیا، ہم نے اریسٹ کر لیا، ایسی کوئی بات تو نہیں ہے اس میں. میرا نہیں خیال،
और अच्छा मैं डीजी साहब से भी पूछूंगी, एक ब्रेक के लिए मुझे कहा जा रहा है, शाफर हमारे साथ रहेगा, जाहिद खान साहब भी मौजूद हैं और जाहिद खान साहब से वापस आकर पूछेंगे कि मामला वाकई इतना ही सादा है जैसे शाफरमान साहब ने यहाँ बयान फरमाया है कि जी इंटीमेशन की जरूरत है, प्रायर इंटीमेशन की जरूरत नहीं है, करके गिरफ्तारी करके कार्रवाई करके बेशक बाद में इंटीमेट कर दिया जाए और ये मुख्तलिफ है इजाजत लेने से। इस पर उनका मौकफ जानेंगे आफ्टर दिस ब्रेक। जी वेलकम बैक, प्रोग्राम में एक बार फिर से खुशामदीद। जाहिद खान साहब, मैं आपसे जानना चाहूंगी सर, ये जो तरामीम पहले तो जो एहतसाब कमीशन बनाया गया, इस पर जाहिर है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत को क्रेडिट भी दिया जाता रहा, आप लोगों की तरफ से तनकीद का निशाना बनाया जाता रहा कि जी ये शायद पॉलिटिकल राइवलरी को सामने रखते हुए बनाया गया है और हमारे लोगों को विक्टिमाइज किया जा रहा है, लेकिन बहरहाल इसने जो कार्रवाइयाँ की, जो काम किया, उसके बाद आज काबीना को तरामीम की ज़रूरत क्यों पेश आ रही है, आप इसको कैसे इंटरप्रेट करते हैं? देखिए सादिया, मैं तो शाहरमान साहब की बात पे मुझे हैरत हुई कि उसने कहा कि इंटीमेशन करनी है सिर्फ, उसको इजाज़त नहीं लेनी होती है, तो फिर जनरल साहब ने उसके ऊपर बहुत अच्छा सवाल किया लेकिन उसका जवाब नहीं दिया। मैं एक बात आगे चल के बात बताना चाहता हूँ। देखिए, आपने 60 दिन से जो हिरासत में लेने की बात की, 15 दिन पे लेके आए, आपने 60 दिन की इंक्वायरी लेके 90 दिन पे लेके की, ज़रूरत इस बात की, जनरल साहब शरीफ आदमी है और वो इस मनसब पे जो इस वक्त जो बैठा हुआ है शायद उसकी वजह से वो बताना नहीं चाहते हैं। देखिए, कुछ दिन पहले, चार दिन पहले सलीम साहब ने अपने प्रोग्राम में कहा था कि इमरान खान के पास 6 फाइलें मिनिस्ट्रीज के पड़े जिसमें शाहरमान का भी नाम है और वो करप्शन के लिए वो फाइलें पड़ी हुई है, तो उस पर इमरान खान साहब क्यों खामोश है? जाहिर है कि जब जनरल साहब ने बात की तो जो तरामीम की गई किसने करवाई ना, ब्यूरोक्रेट्स ने तो नहीं करवाई, ब्यूरोक्रेट्स ने तो बता दिया होगा कि जी ये हमारे साथ प्रॉब्लम आ रही है। जिन लोगों ने किया वो तो कैबिनेट है, जिस कैबिनेट में वो लोग भी बैठे हुए जो शेरपाव के 2 लोग इन लोगों ने निकाल दिया था और कह रहे थे इमरान खान साहब कि ये करप्शन में मैंने निकाल दिया। अब उस सूरत हाल में आपने तो नैब के फर्क तो काट दिए, आपने एहतसाब कमीशन के इख्तियार तो ख़त्म कर दिए, एक कागज़ी कार्रवाई सिंपल उनके रह गई है जिसमें वो काम करेगा। बदकिस्मती से नैब जब भी बना था तो फिर उन सब ने बनाया था वो सियासी मुखालिफिन के इंतकाम के लिए, इसी तरह इन लोगों ने भी कोशिश की है। मैंने तो यहाँ तक सुना है, सही होगा या गलत होगा मैं नहीं इसके कह सकता हूँ, लेकिन जब जियाउल्लाह अफरीदी को गिरफ्तार किया गया और केसेस ओपन हो गए तो इतला है कि इमरान खान साहब ने जनरल साहब को कॉल की कि जनरल साहब हमने तो ये नहीं कहा था कि आप हमारे लोगों को पकड़ना शुरू कर दो। अब ये सही है या गलत है लेकिन ये आम है, ये बात आम है, मेरे सूबे में ये बात बिल्कुल खुली कही जा रही है। आप मुझे बता दें कि अगर आप ये अपने लोगों को बचाने की बात करोगे, आप अपने उसके लिए जब आपके ऊपर बात आ रही है तो आप उसमें अमेंडमेंट करवा रहे हो और उसके इख्तियारात को सलब कर रहे हो, तो फिर तो एहतसाब नहीं हुआ ना। ठीक है, फिर तो आप अपनी मर्जी के, ठीक है, एहतसाब नहीं हुआ। चलिए, आपने आपने जो अभी पहले बात की है इमरान खान साहब के हवाले से, क्योंकि ठीक है जाहिद खान साहब, क्योंकि हामिद खान साहब हमारे साथ मौजूद हैं, जनरल साहब से खुद ही पूछ लेते हैं। जनरल साहब, ये बात दुरुस्त है जो इत्तलात सामने आई है कि जब जियाउल्लाह अफरीदी की गिरफ्तारी हुई तो आपको इमरान खान साहब का फोन आया कि आपको हमने ये तो नहीं कहा था कि हमारे लोगों को पकड़ना शुरू कर दें? भाई, मुझे ये बात तो इनकी वो करनी पड़ेगी, तो उन्होंने मुझे इस किस्म की कोई वो नहीं की। और मैं आपको ये चीज बता दूं कि अगर वो करने की कोशिश करते भी तो मैं उस किस्म का आदमी हूँ कि मैं किसी की ना प्रेशर में आता हूँ और ना ही मैं किसी को सुनता हूँ, लेकिन ये मैं डिनाई करता हूँ, उन्होंने मुझे ये बात कभी नहीं की कि जी उसको क्यों पकड़ा। ठीक है, आप इसको डिनाई करते हैं, ये भी बताइएगा शाहरमान साहब जो कह रहे हैं और आपने खुद भी सवाल उठाया था कि फिर इसकी ज़रूरत क्यों पड़ी कि अगर इजाज़त नहीं है तो बाद में करके बता दें, लेकिन जो इत्तलात सामने आई हैं आप ज़्यादा बेहतर बता पाएंगे कि उसमें ये कहा जा रहा है कि जिन अगर बाज़ तरमीम की मंजूरी में कि जिन में सरकारी अहलकारों के खिलाफ बदनवानी के मुकदमात में गिरफ्तारी से कबल चीफ सेक्रेटरी और अरकान पार्लियामान की गिरफ्तारी से कबल कौमी और सूबाई असम्बलियों के स्पीकर और सेनेट के चेयरमैन को पेशगी इतला, वर्ड यूज हुआ है प्रायर इंटीमेशन, पेशगी इतला लाजमी करार दी गई है, क्या ऐसा ही मामला है? जी, पहले तो मैं आपको ये चीज बड़ा क्लियर कर देना चाहता हूँ कि मैंने जब ये असाइनमेंट एक्सेप्ट की थी तो मैंने एज ए चैलेंज एक्सेप्ट की थी, इसको कोई भी उस वक्त भी नहीं बनाना चाह रहा था। उस वक्त मैंने
हमने जब ज्वाला फ्रीजी को पकड़ा तो हमने स्पीकर को इंटीमेट किया, हमने जब सेक्रेटरी को पकड़ा तो हमने चीफ सेक्रेटरी को इंटीमेट किया, तो क्या उसका जो है वो रिकॉर्ड में मौजूद है वो चीजें, तो फिर उसके ऊपर तरामीम लाने की क्या जरूरत है। सही, ये नुक्ता वैसे शाह फरमान साहब इनका वैलिड है, वो तो कह रहे हैं कि हम तो इंटीमेट पहले भी करते थे, ज़ियाउल्लाह अफरीदी को जब पकड़ा तब भी इतला दी गई थी, तो फिर अब ऐसे टाइम पे क्यों हो रहा है जब ये इतलात हैं कि काफ़ी सीनियर मिनिस्टर्स या फिर सीनियर ब्यूरोक्रेट्स के हवाले से कार्रवाइयाँ शुरू हो रही हैं या अभी जारी हैं या होने वाली हैं। देखिए जी, एक तो मैं जनरल साहब को बड़ी अच्छी तरह जानता हूँ और शायद ज़्यादा नहीं तो जनरल साहब भी मुझे जानते हैं। मैं चाहता हूँ कि इस इशू के ऊपर लीगल व्यू पॉइंट के साथ बड़ी सीरियस डिस्कशन हो, इसको वैसे पॉलिटिसाइज न किया जाए इसके ऊपर, और मैं समझता हूँ कि लॉ एक्सपर्ट्स और पढ़े लिखे लोगों की डिबेट होनी चाहिए ताकि जिस तरफ भी कोई कमज़ोरी हो, जहाँ भी कोई कमज़ोरी हो वो सामने आ जाए। तो मैं तो इसको जैद खान साहब से ये रिक्वेस्ट करूंगा कि इसके ऊपर हम बजाय इसकी कि उधर उधर जाएं, क्योंकि ये सीरियस इशू है, इसके ऊपर सीरियस डिस्कशन होनी चाहिए। जो उसने कहा कि सलीम साफ़ी के ने कहा था कि एक फाइल पड़ी हुई है, डीजी साहब मौजूद हैं, बैठे हुए हैं, और इनका इन्होंने जो अभी तक 13 रेफरेंसेस दायर किए और इन्होंने बड़ी कम वक्त के अंदर जो स्क्रूटनी की है इसमें कोई शक नहीं, इसके बावजूद कि बड़ी लिटिगेशन चलती रही है कि ये वैलिड है इनवैलिड है, इसको होना चाहिए नहीं होना चाहिए, बड़े हर्डल्स भी आए, लेकिन उन्होंने जो काम किया है मैं तो ज़ाती तौर पर इनके काम से बड़ा मुतमईन हूँ। मैं डीजी साहब के सामने कहता हूँ कि उन्होंने पूरा सूबा चांद मारा है जहाँ जहाँ तक ये पहुँचे हैं, कहीं अगर 1% भी मेरे ऊपर कोई डाउट है तो मैं राइट अवे रिज़ाइन कर दूंगा। और ये डीजी साहब बैठे हुए हैं, ये बता दें कि शाह फरमान के ऊपर ज़रा भी शक है एक पैसे का तो मैं कर दूंगा। तो मैं कहने का मकसद यह है कि इसको पॉलिटिसाइज नहीं करना चाहिए, जो प्रेशर आया ठीक है, लेकिन आप वो एहतसाब की भी तारीफ कर रहे हैं या इमरान खान साहब भी खुद तारीफ करते हैं और पूरे इदारे की एहतसाब कमीशन की तारीफ करते हैं, तो फिर मैं इसको आगे लेके जाता हूँ। मैं सादिया मैं इसको कर रहे हैं आप लोग नहीं सादिया मैं इसको आगे लेके जाता हूँ। बड़ा एक उन्होंने हमारे एक मिनिस्टर को पकड़ा, ज़ियाउल्लाह अफरीदी को पकड़ा, जब एक और मिनिस्टर सबका मिनिस्टर को ये पकड़ने लगे तो इतने कोर्ट के अंदर उन्होंने कभी हाई कोर्ट जाना कभी सुप्रीम कोर्ट जाना, और पहली दफा एहतसाब कमीशन के खिलाफ जलसे जायद खान साहब की पार्टी ने किए और उन्होंने कहा कि ये इमरान खान का एहतसाब है, ये चीफ मिनिस्टर का एहतसाब है। और जब हमने असम्बली के अंदर इनसे पूछा कि आप क्या चाहते हो, आप इसके अंदर बताएं कि कहां पर गलती है, आप हाई कोर्ट जा सकते हो, आप अपना केस प्लीड कर सकते हो, उन्होंने ये इतराज उठाया कि जो नेब के एसओपीज हैं, अगर ये पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन नहीं है तो अगर नेब के एसओपीज हैं वो अपनाए जाएं और वो इस तरह अपनाए जाएं कि एक बंदे का इख्तियार आप एक बोर्ड को दे दें। ये जो सजेशन आई थी कि डीजी का इख्तियार, जो मेरी ज़ाती राय है वो जनरल साहब को अच्छी तरह पता है, लेकिन मैं इस बात पे हैरान हूँ कि जिस पॉलिटिकल पार्टी ने एहतसाब कमीशन को मुतनाज़ा बनाने की कोशिश की वो जायद खान साहब की पार्टी है। और आज भी मैं कह दूँ कि इतने मेरिट के ऊपर ये केसेस करते हैं कि सुप्रीम कोर्ट भी हमारे मिनिस्टर को उन्होंने बेल नहीं दी। तो कहने का मकसद ये है कि इसके अंदर मैं बिल्कुल ये समझता हूँ कि कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट का भी इशू आ जाता है। बिल्कुल जनरल साहब का जो व्यू पॉइंट है कि अगर लेजिस्लेचर्स के खिलाफ भी अगर बात हो सकती है तो इसके अंदर लीगल एक्सपर्ट से थ्रू थर्ड पार्टी एनालिसिस भी होनी चाहिए। आपकी बात दुरुस्त है, मुझे ब्रेक के लिए कहा जा रहा है, ब्रेक पे ने और वापस आके मैं जायद खान साहब से पूछूंगी कि एएनपी के हवाले से जो बात हुई कि एहतसाब कमीशन के खिलाफ आपकी जमात जो है वो पूरा भरपूर तरीके से जुलूस निकालती रही, नारे लगाती रही, और फिर जो शाह फरमान साहब ने भी बात की कि आपकी जमात मुतनाज़ा इसको बनाने की कोशिश कर रही है, शाह फरमान साहब कह रहे हैं कमीशन की कारकर्दगी से हम सब मुतमईन हैं, इमरान खान साहब भी असूलों की बात करते हैं, तो फिर आखिर एक जमात जो मुतनाज़ा बनाने जा रही है एहतसाब कमीशन को या बना रही है
उससे ब्लैकमेल होकर ये तजावीज क्यों सामने रखने की नौबत आ गई, इस पर बात करेंगे एक ब्रेक के बाद। जी वेलकम बैक, एक बार फिर से प्रोग्राम में खुश आमदीद। जाहिद खान साहब, एहतसाब कमीशन बना खैबर पख्तूनख्वा में तो आप लोगों ने मुखालफत की। शाह फरमान साहब ने कहा कि आप लोग कहने लगे कि ये इमरान खान का एहतसाब कमीशन है, और यहाँ तक भी कहा गया कि जब एक फेडरल लॉ एग्जिस्ट करता है, नैब ऑर्डिनेंस मौजूद है, तो इस एहतसाब कमीशन का कोई लीगल स्टेटस ही नहीं है, ये भी आप लोगों की तरफ से मौकफ आया। तो वो जो बात कर रहे हैं कि आप मुतनाज़िया बना रहे हैं, आप लोग चाहते थे कि ये डीजी के जो इख्तियारात हैं वो जाएं एक बोर्ड के पास जाएं, और वो तमाम चीज़ें अब जब होने जा रही हैं तो अब दोबारा से कंट्रोवर्शियल आप लोग बना रहे हैं। देखिए सादिया, मुझे तो हैरत हो रही है शाह फरमान साहब की बातों पर कि हमारे 5 मेम्बर से ये ब्लैकमेल हो रहे हैं और वो उसमें ला में अमेंडमेंट कर रहे हैं। हकीकत और है, देखिए हकीकत छुपाने की जितने भी कोशिश करेंगे उसका कोई फ़ायदा नहीं होगा। आपके ब्यूरोक्रेसी इस वक्त तो आपके किसी फाइल को हाथ नहीं लगा रहे, और उसका प्रेशर था इनके ऊपर, इनके अपने लोगों के इनके ऊपर प्रेशर था। मेरे 5 बंदे क्या कहते, और जहां तक कहते कि जी आप हाईकोर्ट गए, तो देखे किसी बंदे का तो राइट है ना कि वो हाईकोर्ट भी जा सकते अपने बात के लिए, वो सुप्रीम कोर्ट भी जा सकते हैं। ये राइट तो कोई किसी से नहीं ले सकते कि नहीं जी आप ना जाए। बात सिर्फ ये नहीं है, देखिए मैं बात कर रहा हूँ ये मैं नहीं कह रहा हूँ, इसके अपने फॉरवर्ड ब्लॉक आपको याद होगा जब इब्तिदा में इन लोगों के आपस में चल के बहुत ज़्यादा बढ़ गई तो एक फॉरवर्ड ब्लॉक इनके बनीगाला आया, और बनीगाला में वो जब इमरान खान साहब से मिले और जब बाहर आए तो उन्हें यही कहा, उनने कहा हमने नहीं, इनके अपने लोगों ने कहा, उन्हें कहा हमने 11 मिनिस्टर्स की करप्शन की फाइल दे दिए। आप मुझे फिर बता दें, शाह फरमान साहब कह रहे कि ये इल्ज़ाम है, इल्ज़ाम हम नहीं लगा रहे। आपने देखा कि जो उनका अफरीदी साहब है, जियाउल अफरीदी साहब जब असेंबली के अंदर चला गया तो असेंबली में उसमें तकरीर में क्या कहा है, क्या वो भी एमपी ने उनको कहा था कि उसने कहा था कि ये जो हमारा चीफ मिनिस्टर ये सबसे बड़ा करप्ट आदमी है, आप उस पर हाथ नहीं डाल रहे, मेरे पे हाथ डाल दिया। तो ये तो इनकी अपनी लड़ाइयाँ हैं। आप वो शाह फरमान साहब या उनकी पार्टी इतनी अच्छी हुई कि उसने हमारे कहने पर अमेंडमेंट करा दिए, ऐसा नहीं है। हकीकत जो है वो कौन को बता दे, आपकी अपनी प्रॉब्लम से आपके ब्यूरोक्रेसी की प्रॉब्लम। तो आपको लगता है कि जो काबीना है जिसने ये तरामीम तजवीज की है उसी में वो लोग मौजूद हैं और उनकी वजह से ये किया जा रहा है? सादिया मुझे देखिए, सादिया मैं आखिरी बात देखिए, जी जाहिद खान साहब, सादिया मैं इसको सिंपल एक चीज वाजे है कि देखिए मेरे कहने की मैंने जुलूस निकाला, मैंने कहा ये तो हर एक पार्टी का अपना हक है वो करते हैं, लेकिन ला तो आपने बनाया है, ला तो आप चला रहे, ला आपके पास इख्तियारात है, आपके पास हमारे 5 मेंबर है और आपके 70 के 78 मेंबर है, तो हम क्या भी जोर लगा देंगे, क्या हम अमेंडमेंट ला सकते हैं? ऐसा नहीं है। आप कौन को बता दें, हर साल आपसे जो आपका बजट है वो लेफ्ट हो रहा है, वापस फेडरेशन में आ रहे हैं, फेडरल गवर्नमेंट में आ रहे हैं, और इसलिए आ रहे हैं कि आप उसको खर्च नहीं कर सकते और ब्यूरोक्रेसी आपके फाइल को हाथ नहीं लगाती है। ठीक है, मैं जनरल साहब आपसे एक सवाल करना चाह रही हूं। मैं आती हूं शाह फरमान साहब आपकी, शाह फरमान साहब इजाजत दीजिएगा, मैं आ रही हूं सिर्फ इस, अच्छा फरमाइए जी, फरमाइए। मैं सादिया इसके ऊपर मैं समझता हूं कि बिल्कुल डीजी साहब की, मैं अपनी जाती तौर पर एक राय देना चाहता हूं कि इसमें अगर ये सही है कि कन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट की एक बात है कि एक इदारा है वो जिनको स्क्रूटनाइज कर रहे हैं उस इदारे को वो लोग इसको कर दें, मैं समझता हूं कि अगर कहीं कंट्रोवर्सी है तो बेस्ट तरीका ये है कि न्यूट्रल थर्ड पार्टी लीगल एक्सपर्ट्स को ड्राफ्ट भेज दिया जाए और उनका ओपिनियन लिया जाए कि इसके अंदर कोई चीज गलत है या सही है। बट शाह फरमान साहब, एक सवाल मेरे जहन में भी उठता है, अभी ब्रेक हो रही थी तो ब्रेक में मैं मुश्ताक गनी साहब का, जिन्होंने बाकायदा प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उनका जुमला दोबारा सुन रही थी, और उन्होंने कहा कि अगर किसी ब्यूरोक्रेट की गिरफ्तारी की जाती है तो फिर चीफ सेक्रेटरी को इन्फॉर्म करना, प्रायर इंटीमेशन जो है वो लाजमी हो जाएगी, और साथ ही साथ वो फिर अगर कोई MNA है, MPA है, सेनेट है, तो फिर वो चेयरमैन सेनेट या स्पीकर सूबाई या कौमी असम्बली, आप यहाँ कहते हैं इजाजत की जरूरत नहीं है, वो कहते हैं जरूरत है, तो मैं यहाँ किसकी बात को दुरुस्त करूँ? जो स्पिरिट ऑफ द लॉ है, किसी भी कल्प्रिट को आप अगर अरेस्ट करते हो और अगर वो डिजर्व करता है और उसके ऊपर वो शक है यकीन की हद तक कि इसने या कुछ किया,
उसके ऊपर ये बिल्कुल अगेंस्ट द स्पिरिट ऑफ द लॉ है कि आप इजाजत लेंगी। ये तो हो ही नहीं सकता कि वो आपको इजाजत लेनी पड़ेगी, क्योंकि अगर किसी ने क्राइम कमिट किया है तो किसी भी इदारे से या शख्सियत से आप इजाजत नहीं ले सकती। मैं समझता हूं कि इंटीमेशन उसके स्टेटस के हवाले से, उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी के हवाले से एक बात जरूरी है कि आप इदारे को कर दें, एक ये। दूसरी बात यह है कि जो चीज़ें इससे पहले कि ये ज़्यादा ही कंट्रोवर्शियल इसके अंदर डिस्कशन हो, मैं बताया है कि हम तो इस इदारे की, खासकर मैं तो अभी तक इसके परफॉर्मेंस से 100% मुतमईन हूँ। हालांकि इसके ऊपर जो बात की गई और जो हमने असम्बली के अंदर जिन्होंने शोर मचाया उनसे पूछा, तो उन्होंने हमारे पास यही सारे सबूत लेके आए, यही एग्जांपल लेके आए कि जी नेप के अंदर ये होता है, नेप के अंदर ये होता है, नेप के अंदर ये होता है। अच्छा, मैं अखबार करूँ, हालांकि अब मैं भी हैरान हूँ जैद खान साहब लगे। जैद खान साहब मुझे बताया कि मासूम शाह के पास कौन सी मिनिस्ट्री थी जो 24 करोड़ देने को तैयार है, किधर से उसने करप्शन की? कोई नम मिनिस्टर है, एक ऑफिस में बैठा रहा बंदा, उसके उसके उससे किलो के किलो सोने बरामद होते हैं। तो देखे, मैं समझता हूँ टू इंश्योर जस्टिस हम उस तरीके को अपना रहे हैं कि इसको पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन का इन्होंने नाम दिया, हाई कोर्ट में जाके। लेकिन मैं तो ये कह रही हूँ कि आप जिस तरह खुद कहते हैं कि आप इस इदारे की कारकर्दगी से 100% मुतमईन हैं, लेकिन लगता ये है कि इस काबीना के कुछ अरकान मुतमईन नहीं है, तब भी ये जरूरत पड़ रही है। मुझे मौका दीजिएगा, मैं जनरल साहब आपसे जानना चाहती हूँ, जो आपने जवाबी खत लिखा जनरल साहब से मिनिस्टर की जानिब से, मैं जवाब दूंगा। वो उसमें कहते हैं कि नो स्पेसिफिक सेक्शन और क्लॉज ऑफ द अमेंडमेंट। जनरल साहब से पूछे ना, वो बता देंगे। जनरल साहब का भी चाहे, मैं पूछ रही हूँ जनरल साहब को मौका दें। तो जनरल साहब वो कहते हैं नो स्पेसिफिक सेक्शन और क्लॉज, वो फिर आप बताएंगे, दोबारा कोई खत लिखेंगे इस तरह का जिसमें आप रेफर करें? जी सादिया, पहली बात तो ये है कि मैं ये जरूर कहना चाहूंगा कि ये हमारा जो एक्ट है बड़ा रिसेंटली वैलिडेट किया है हाई कोर्ट ने, और उसकी वैलिडेशन के फौरन बाद ही ये उसकी जो है अमेंडमेंट्स करना चाह रहे हैं। और ये अभी जो बात कर रहे हैं कि जी इसके ऊपर हम किसी थर्ड पार्टी को बिठा के और उनसे वो करें, तो वो तो ऑलरेडी अप्रूव कैबिनेट ने कर दिए हैं। अभी क्या मकसद, ये तो गवर्नर के पास भेज दिए हैं उसके फाइनल सिग्नेचर्स के लिए, इट इज जस्ट अ फॉर्मेलिटी। तो ये बात जो है ना, प्लीज इनको नहीं करनी चाहिए। ये जो करना था पहले करना चाहिए था, और अभी जो है मेरे ख्याल में अगर अभी विड्रॉ कर सकते हैं तो बहुत अच्छी बात है, इंतजार करें पहले थर्ड पार्टी से करें। ये बातें तो पहले हो चुकी हुई है, मैं खुद इनकी कमेटी में बैठ के इनको तजावीज दे चुका हूँ, लेकिन ये जो है पक्का इन्होंने इरादा किया हुआ था कि किस तरीके से हम इस चीज को असल में, और कोई बात नहीं है, ये गलती उनसे ये हो गई या इनसे नहीं हो गई, वो सर्च कमेटी से ये गलती हो गई कि मुझे डीजी लगा दिया, जो कि किसी की सुनता नहीं है। तो इनको ये अभी है कि अभी इससे पावर ले लो ताकि आपको डीजी लगा दिया, आप किसी के सुनते नहीं है, लेकिन आपकी तरफ से कुछ इत्तलात आपके मुतल्लिक ऐसी आ रही हैं, जरा आप ही उसकी फिर तर्दीद या तस्दीक कर दीजिएगा कि आपने कुछ आपने सोचा है कि अगर ये विड्रॉ नहीं करते ये अपनी तमाम तजावीज या तरामीम, यू वॉन्ट टू क्विट जनरल साहब? I will consider that because I am a man of principles. मैं तो principles के ऊपर जिस एक्ट के मुताबिक आया हूँ, जिस terms and conditions के मुताबिक आया हूँ, अगर ये गोल पोस्ट चेंज करेंगे तो फिर मैं क्यों, मेरा तो क्या है। लेकिन ये मतलब है मेरी जो बातचीत और ये दो पॉलिटिशियन बैठे हुए हैं, काइंडली ये अपनी पॉलिटिकल वो न करें, जो भी इस एक्ट के बारे में बातचीत है वो करें तो बेहतर है। सही, टेक्स्ट के बारे में बात करें, बिल्कुल। एक ब्रेक ले लेते हैं और ब्रेक से आकर जो दो पॉलिटिशियंस बैठे जायद खान साहब और शाह फरमान साहब, उनसे इस हवाले से, टेक्स्ट के हवाले से जो जनरल साहब कहते हैं उस पर बात करेंगे मजीद आफ्टर दिस शॉर्ट ब्रेक। कम बैक, एक बार फिर से प्रोग्राम में खुश आमदीद। जायद खान साहब, जो खत डीजी साहब की जानिब से चीफ मिनिस्टर साहब को लिखा गया, उसमें उन्होंने खुद बताया है कारकर्दगी के हवाले से इस एहतसाब कमीशन की कि उसने 90 इंक्वायरीज कंडक्ट की हैं, 43 इन्वेस्टिगेशंस, 13 रेफरेंसेस जो हैं वो फाइल किए हैं, और साथ ही साथ पहली बार ऐसा देखा है कि जो पावरफुल मिनिस्टर्स या ब्यूरोक्रेट्स हैं
उनको जेल भी भिजवाया गया करप्शन चार्जेस पे। तो अब ये जो कुछ भी होने जा रहा है, डीजी साहब जो कह रहे हैं कि उनके इख्तियारात कर्टेल करने की कोशिश है, इस हवाले से आपकी जमात के जो खैबर पख्तूनख्वा असेंबली के मेंबरान हैं, क्या आप वहाँ पर आवाज़ बुलंद करेंगे, वहाँ पर इस हवाले से कोई बाजगश्त हम सुन सकते हैं? देखिए सादी, एक बात तो मैं वाजह करना चाहता हूँ। शाह परमान साहब ने कहा कि मासूम शाह ने पैसे दिए या पैसे दे रहे हैं या उसके, देखिए हम एहतसाब के ख़िलाफ़ नहीं हैं, एहतसाब होना चाहिए अक्रॉस द बोर्ड। हम समझते हैं कि हर बंदा जो इस मुल्क का एक नासूर है, एक तो दहशतगर्दी है तो दूसरा ये करप्शन नासूर है, एक्शन लेना चाहिए, लेकिन आप पोलिटिकल विक्टिमाइजेशन न करें, उस पर हमें इतराज़ है, हमें इस पर इतराज़ नहीं। आप अक्रॉस द बोर्ड जो भी, अभी मेरे पार्टी के अंदर कोई फ़र्द अगर कोई करप्शन करता है तो उसे पार्टी का तो ताल्लुक नहीं है, वो बेशक आप जो आप कहते हैं कि उसने 25 करोड़ दिए या 26 करोड़ दिए, वो जाने और उसका नेब जाने, उसका मेरे पार्टी से अभी कोई ताल्लुक नहीं है। एक दूसरे जो आपने कहा कि डी साहब ने जो लेटर लिखा, अब मुझे बता दें कि इसके बाद क्या और चीज़ हो सकती है कि जब हाईकोर्ट ने कहा कि ये इलाज सही है और हाईकोर्ट ने उसको सही करार दे दिया, आपने अमेंडमेंट किए, अमेंडमेंट के बाद आपने गवर्नर के पास भी भेजा और अभी आप कहते हैं फिर थर्ड पार्टी बैठ जाए, थर्ड पार्टी की क्या ज़रूरत है आपकी? आप हुक्मरान हैं, आप बैठे हैं, आप अपनी अंदर देखें कि क्या हम खराबियां है और उस चीज़ को जब आपने भेज दिया वहाँ से साइन वो क्या जाएगा, तो आपने उसको सिर्फ कागजी कार्रवाई तक महदूद रखा जो इस वक्त है। मेरे पार्टी अगर उठ के बात भी करेगा तो क्या मेरे बात को देखे, इमरान खान का आपने अगर तकरीर सुनते हो तो पहले वो ये बात करते कि मैं किसी से डिक्टेशन नहीं लूंगा, मैं किसी से ब्लैकमेल नहीं होऊंगा, मैं किसी की बात नहीं सुनूंगा। तो यार शाह परमान खुदारा, आप मेरे पांच बंदों से आप ब्लैकमेल हो गए। सियासी पॉलिटिकल पार्टीज का जहां जहां उनको नुक्स नजर आएगा उस पर तनकीद करेगा, अपोजिशन का काम यही है, हुकूमत का अपना काम है, अपोजिशन का अपना काम है। और जहां तक नेब की बात है, नेब अभी मुझे ये बता दे, जो हमारा नेब है जिस तरह परवीन शर्म ने बनाया था वो अपने सियासी मुखालिफिन के खिलाफ था, आज भी उसी तरह का काम हो रहा है। देखिए कराची में काम तो हो रहा है, क्या आपने फेडरल में किसी बंदे को देखा कि उसके खिलाफ नेब ने काम किया? क्या पंजाब में किसी को देखा कि उसने उसके खिलाफ काम देखा? तो ये चीज़ नहीं होनी चाहिए। एक क्रॉस द बोर्ड चाहे नेब करे, चाहे एहतसाब कमीशन करे, इख्तियारात हो कि वो एक क्रॉस द बोर्ड करे, चाहे जो भी इस मुल्क में करप्शन के जमाने में। शाह फरमान साहब, ये बात तो दुरुस्त है। देखें एहतसाब कमीशन में पहल की बनाने में आपके सूबे ने उस पर सराहा भी गया, गो के छोटे मोटे तहफ़ुज़ात या जिस तरह जायद खान साहब भी जिक्र करें पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन का, वो हर सियासी जमात को रहते भी हैं, लेकिन अब फिर उसी चीज़ को आप क्यों ज़ीरो करने जा रहे हैं? और यहाँ पे जायद खान साहब की और जनरल साहब की बात तो दुरुस्त है कि अगर आपको तजावीज़ चाहिए थी, सजेशन चाहिए थी, पहले बिठाना था आपने, और जनरल साहब कहते हैं मैंने खुद तजावीज़ दी भी, तो आपने तो काबीना से अप्रूव करा दिया, आपने तो गवर्नर के पास भिजवा दिया, आप तो पहले खुद कहते हैं कि जी हाईकोर्ट ने कहा है कि ये एहतसाब कमीशन का लॉ बिल्कुल दुरुस्त है, तो ये सारे इकदामात के बाद आप अब तजावीज की बात कर रहे हैं। देखिए मैं एक बात आपको बताऊं, मैं तहरीक इंसाफ का फाउंडिंग मेंबर हूं, मेरा अपना भी व्यू पॉइंट है, और जो कमेटी के अंदर फैसले होते हैं, मेरा ये ख्याल है, मैं बिल्कुल इसको मैं अपनी जाती राय के मुताबिक कि जहां पर कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट आता हो, कि जहां पर एक चीज और इस तरह टेक्निकल चीज हो कि जहां पर एक चीज डिस्प्यूटेड होती जा रही हो, आप लीगल एक्सपर्ट से, आप वो ड्राफ्ट लीगल एक्सपर्ट्स न्यूट्रल लोगों के हवाले कर दे और वो आपको ड्राफ्ट बना के दे, उसमें सारे कंट्रीब्यूट करें। अनफॉर्चुनेटली आपकी काबीना ने ये पहले नहीं किया ना, इसको मंजूर करने से पहले। देखो सादिया, मैं आज आपको एक बात बता दूं, चाहे लाख हम बड़े आर्गुमेंट्स पेश करें, जिस साइड से भी कमजोरी होगी ना वो सामने आ जाएगी। लेकिन मैं इस मौके के ऊपर बात करना चाहता हूं, बात यह है कि हमें असेंबली के अंदर डिफरेंट पॉलिटिकल पार्टीज ने, इसमें कोई शक नहीं कि उन्होंने हमें ये जरूर बताया, प्रेशराइज भी किया कि ये अगर पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन नहीं है तो फिर आप इसको जो है वो नेप की एसओपीज आप अपनाएं, बोर्ड को दे। और ये जनरल साहब बैठे हुए हैं, इन्होंने जलसों में, ये मैं इसको ऊपर पॉलिटिकल स्टेटमेंट नहीं देना चाहता, हाई कोर्ट भी इस तरह गए हैं, असेंबली में भी कहा है कि एक बंदा है जो, और मैं जनरल साहब की इस बात से मुत्तफिक हूँ कि जनरल साहब किसी की नहीं सुनते,
मैं इसको बिल्कुल मुतरफ हूँ कि वो किसी की नहीं सुनते, बावजूद इसके कि एक आदमी के पास इख्तियार है और वो डिक्टेशन लेता है बनी गाला से। तो जब आपके ऊपर एक इतनी बड़ी चार्जेस लग जाए, लेकिन इस सारी चीज़ों को साफ करने के लिए, उसको हटाने के लिए, इसके अंदर मैं समझता हूँ कि न्यूट्रल ज्यूरिस्ट का, लॉ एक्सपर्ट्स का इनपुट होना ज़रूरी था, लेकिन कोई जो है ना इससे मुबरा नहीं हो सकता। जिधर भी हल्की होगी, एंटी करप्शन ड्राइव इस मुल्क का नंबर वन है, नंबर वन प्रायोरिटी एंटी करप्शन ड्राइव होनी चाहिए। मैं समझता हूँ कि जब ये जो अभी शाह फरमान साहब बात कर रहे हैं, आपको क्या लगता है कि अभी गुंजाइश है न्यूट्रल लोगों के हवाले इस ड्राफ्ट को करने की, लीगल एक्सपर्ट्स को बिठाने की, या आपको इमरान खान साहब को भी क्योंकि कॉपी गई आपके खत की, क्या वो उनसे कोई एक्शन इस हवाले से लेने की तवक्को है, या आपको लगता है कि वाहिद इसका सोल्यूशन सिर्फ यही है कि ये तमाम प्रपोजल्स, तमाम अमेंडमेंट्स जो तजवीज करदा हैं, इनको वापस लिया जाए? लेकिन जी बात ये है कि अगर इन्होंने करने थे तो ये पहले हमारी तजावीज थी, उनके मुताबिक करने चाहिए थे, इसलिए कि हम तो एग्जीक्यूशन करने वाले हैं, ये लोग जो है ये उसमें इन्वॉल्व है। अभी दूसरी बात होगी कि क्या ये वापस लेंगे, इसमें मुझे बहुत बड़ा शक है कि ये वापस लेंगे, इसलिए इन्होंने इतनी जल्दी में अप्रूव करा के और असेंबली का भी इंतजार नहीं करना चाह रहे और ऑर्डिनेंस कराना चाह रहे हैं, तो इसका मतलब ये है कि ये उसको करना चाह रहे हैं। दूसरी बात ये है कि ये लोग कहते थे कि जी ब्यूरोक्रेट्स ने काम करना छोड़ दिया डर से, भाई डर तो चोर होना चाहिए। क्या ये जाहिद खान साहब बैठे हुए, कभी हमने इनकी जिक्र किया, हमने कुछ बात की इनको कभी अपने दफ्तर बुलाया? तो डर किस चीज का? डर तो उसको है जो कि चोर है। तो अगर चोर कहता है कि जी हम काम नहीं करते और आगे जो है उसकी बात मान के, और जो वो बहुत अच्छा एक्ट इन्होंने बनाया था, अगर उस एक्ट को वो तरामीम के साथ बिल्कुल उसकी शक्ल तब्दील करना चाहते हैं तो उनकी मर्जी है। जाहिद खान साहब, आपको इसका कोई हल निकलता नजर आ रहा है? क्योंकि जनरल साहब ने बड़े वजाहत के साथ कहा है कि जितनी जल्दी से किया है और ऑर्डिनेंस की शक्ल, जिस पर खुद पीटीआई जो है वो विफाक को भी काफी बार तनकीद का निशाना बनाती रही है कि जी असेंबली में डिबेट नहीं होती और ऑर्डिनेंस जो है वो जारी कर दिया जाता है, तो ये इतनी तेजी या इतनी जल्दी क्यों की जा रही है आपकी नजर में, और हल कोई निकल पाएगा या नहीं? देखिए, जिस तरीके से जनरल साहब ने बात की है, मैं बिल्कुल इस बात से मुतफिक हूँ कि ब्यूरोक्रेसी सबसे बड़ी चोर होती हैं, और वो जाहिर है कि फाइल में इसे हाथ नहीं लगाते कि वो चोर है तो डरते हैं। मैंने उस अंदाज में वो बात की थी, मैंने ये नहीं कहा था कि इनसे वैसे कोई डरता है। अगर मैंने चोरी नहीं की, मैं क्यों डरूं? मुझे क्या डर खौफ है? तो इसी तरीके से एक चीज़ जो अभी आपने बात की कि क्या इमरान खान के लेटर का जवाब जनरल साहब को वापस गया, अगर उस वक्त जब लेटर इमरान खान साहब के पास गया तो जाहिर है कि जब चीफ मिनिस्टर ने जवाब दिया तो इमरान खान साहब के भी पास पहुंच गया होगा। तो अगर वो ये चाहता कि ये जो नेब का जो पहले वाला जो ऑर्डिनेंस है, जो लॉ है, उसको बरकरार रखे, तो उसने अपने चीफ मिनिस्टर को कह देना था। लेकिन आप ये देख ले कि इसमें वो नहीं मुखलिस नहीं है, वो लॉ चेंज करना चाहते हैं, इसलिए जल्दी से, जिस तरह जनरल साहब ने बात किया कि जल्दी से इस पर अमल दरामद हुआ और असेंबली का भाई आपने इंतजार नहीं किया और ऑर्डिनेंस के लिए भेज दिया। तो जाहिर है कि ये सारे बातें जब जनरल साहब कहते हैं तो लोग तो इसको शक की निगाहों से देखते हैं ना कि क्या वजह है। मेरे पास टाइम मुख्तसर है, लास्ट कमेंट शाह फरमान साहब, मैं आपसे जानना चाहूंगी कि जिस तरह जाहिद खान साहब कह रहे हैं कि जाहिर है अगर प्रिंसिपल सेक्रेटरी टू चीफ मिनिस्टर ने खत लिखा तो वो इमरान खान साहब के नॉलेज में ही होगा और ये जवाब जो है वो इमरान खान साहब का ही जवाब तसव्वुर होना चाहिए, या आप उनसे कुछ मुख्तलिफ डिसीजन भी एक्सपेक्ट करते हैं? देखिए जी, मैं आपको बताऊं कि इसके अंदर जो मैं पहले भी कह चुका हूं, वो कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट का एक अंसर नज़र आता है। अगरचि कानून साजी का इख्तियार असेंबली को है और अगर वो करना चाहें तो वो कर सकते हैं, लेकिन उसको मैं अपने में फिर से रिपीट करता हूं कि ये मेरी ज़ाती राय है, क्योंकि आई एम वेरी प्रो अकाउंटेबिलिटी पर्सन। मैं ये चाहता हूँ कि अगर कोई चीज़, क्योंकि इससे इसके बाद और बातें होंगी कि यार इसको इस तरह किया गया, जिस तरह पहले और पॉलिटिकल पार्टीज ने कहा कि ये बनी गाला का एहतिसाब कमीशन है। मैं चाहता हूं कि वंस एंड फॉर ऑल 100% क्लैरिटी के लिए
टॉप जूरिस्ट न्यूट्रल बंदों से बिल्कुल इसके ऊपर इनपुट लेना चाहिए कि क्या सही हैसियत में तो आप ये बात कर रहे हैं, लेकिन जो चीजें ऑन ग्राउंड नजर आ रही हैं वो नियत साफ नहीं दिखाई दे रही उसमें, जो शक किया जा रहा है खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत पर कि जी अकाउंटेबिलिटी खुद लेकर आए, कमीशन बनाया और अब उससे भागने की या बचने की कोशिश की जा रही है। सादिया, नियतों का सिर्फ अल्लाह को पता है किसकी नियत क्या है। मैं तो बड़ा स्ट्रेट बात करने वाला बंदा हूँ, मैंने वो बता दिया। सही है, आपने तो बता दिया। चले शाह फरमान साहब की ज़ाती हैसियत तो आ गई हमारे सामने, लेकिन अब खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत और उनकी काबीना जिन्होंने ये तमाम अमेंडमेंट्स मुजवजा तरामीम जिसका मुतालबा है जनरल साहब की तरफ से कि वो वापस ली जाएं, लेकिन साथ ही साथ ये शक भी है जनरल साहब को कि ऐसा लगता या ऐसा नज़र नहीं आ रहा कि वापस होंगी। बहरहाल दैट्स ऑल फॉर टुनाइट, मेरे पास वक्त की किल्लत है। जनरल हामिद खान साहब आपका बहुत शुक्रिया, जाहिद खान साहब और शाह फरमान साहब तीनों मेहमान शख्सियात का बहुत शुक्रिया आज प्रोग्राम में ज्वाइन करने के लिए। फिलवक्त के लिए इजाज़त दीजिए, खुदा हाफिज़।